और मुर्गा सुबह 4 बजे मुर्गा बोले, वो क्या बोले? और कुत्ता, बड़ा कुत्ता क्या बोला है? वो बड़ा कुत्ता की आवाज सुने छोटे ऊंचे हो, तो छोटे ऊंचे क्या बोले? और बकरी की आवाज, बकरी क्या बोले? और टेम्पू की आवाज, टेम्पू से बोले? पटर पट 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 पटर। और अब देखा नाम बालराम गुजर, गांव गुलाबपुरा, और ये सभी काश्तकार लोग बेटे खेतों में काम करते हैं। सब दान क्या